हे गाइस, वेलकम और वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरा नाम है अमन और मैं वीडियोस बनाती हूँ मेकअप, फैशन एंड लाइफस्टाइल के रिलेटेड। आज की वीडियो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ आज ऐसी टॉप 5 चीजें जो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी पर्सनालिटी के लिए, एज अ ग्रोथ वाइज, या आप कहीं भी जाते हैं जो चीजें आपको और लोगों से थोड़ा सा डिफर करें। या मैं इस वीडियो को और लंबा नहीं करूंगी इस इंट्रो को, सो लेट्स स्ट्रेट अवे जंप इनटू द वीडियो गाइस। And foremost, I think I feel like everybody should have is the confidence. Walk into the room with the confidence, talk to people with confidence. Guys, it can make and break your personality, because agar aapke paas confidence, aap kitne bhi ajeebo gareeb dikh rahe ho, people will look at you no matter what. Agar aapne kapde acche nahi dale, bahut saade kapde dale hain guys, then also people gonna look at you because your confidence speaks itself. So definitely, definitely when into a walking into a room or into a public place, always walk with the confidence. Never look down and walk, because this shows you're very underconfident and you're not confident at all. So I personally feel like aap kahin bhi jaye, kahin bhi, always make sure you are actually walking into the room with the head up high. So that was my first point. आपकी पर्सनैलिटी आपके कॉन्फिडेंस के बाद में आता है आपका द वे यू आर वेयरिंग क्लोथ्स और व्हाट आर यू वेयरिंग। आई फील लाइक एक क्लोथ्स भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अगर आप बेसिक जीन्स एंड टी शर्ट भी पहन के जा रहे हैं, आई एम नॉट सेइंग दैट्स रॉन्ग, बट हाउ यू कैरी इट, दैट्स वॉट मेक्स अ ह्यूज डिफरेंस। आई वुड प्रेफर द क्लोथ्स यू आर वेयरिंग टू एनी ओकेजन, एनी वेयर यू आर गोइंग, मेक श्योर इट शुड बी अप्रोप्रिएट। ये नहीं है आप, ऑफकोर्स आप नहीं करते हैं ना, गाउन पहन के मार्केट तो नहीं जाते हैं ना। सो सेम वे आई वुड से वेन यू आर गोइंग टू एनी इवेंट, एनी फॉर्मल प्लेस, ऑलवेज वेयर फॉर्मल्स, डोंट गो इन अ कैजुअल्स, एंड इफ यू आर गोइंग टू अ कैफे और एनी वेयर रेस्टोरेंट्स और you know markets, always wear the clothes like your casuals, jeans and t-shirts or whatever you preferably, you know, dresses or shorts, whatever you want to wear. And if you're going to any family function, you know, all that, you know, you're gonna be wearing those wedding vibes or function according clothes. So always, always apne jo aap kapde pehne hain, appropriate dalie according to the atmosphere, according to the place you're going to, you know. Ye nahi hai ki mismatch nahi lage, you should be part of that, you know, room. आप जिस भी कमरे में जा रहे हैं, जिस भी माहौल में जा रहे हैं, आप उसका हिस्सा लगने चाहिए। सो ऑलवेज ड्रेस अकॉर्डिंग टू द प्लेस। थर्ड पॉइंट इज गाइज द वे यू टॉक। आप कोई भी लैंग्वेज में बात करिए, आप इंग्लिश में करिए, हिंदी में करिए, पंजाबी में करिए, हरियाणवी में करिए, तमिल में करिए, विच एवर लैंग्वेज, प्लीज प्लीज गाइज टॉक वेरी नाइसली, वेरी रिस्पेक्टफुली एंड वेरी कॉन्फिडेंटली, बिकॉज दिस कैन ऑल्सो मेक एंड ब्रेक योर पर्सनैलिटी। अगर आप किसी से भी तू तड़ाक से पहली बार में बात कर रहे हैं, या कोई सलीके से बात नहीं कर रहे हैं, या वेरी डिसरिस्पेक्टफुल टू द पर्सन, दैट इज ऑल्सो गोना पोर्ट्रे द पर्सनैलिटी ऑफ योर्स, ओवरऑल पर्सनैलिटी। सो आप जो है जितने भी कॉन्फिडेंस से चले जाएं और अंदर जाकर आप गाली गलोच कर रहे हैं ना, so that's gonna be go all in the waste. So definitely, definitely always choose your words very wisely, very correctly, and think before what you speak. Now the fourth part is the posture, body posture. When you're walking or going somewhere, don't slouch your shoulders, always keep it up straight high, because ye cheez bhi aapke bare mein bahut cheeze batati hai ki aap kaise ho sakte ho, you know, aap a very apne aap mein rehne wale ho, ya you know you want to be the part of that group or you're very confident. These things definitely, ye choti choti cheeze hoti hain, but ye cheeze bhi bahut matter karti hain aapki personality ke liye, aapki personality development ke liye, for a growth of your personality. So always make sure aapke shoulders acche hain, aapki back straight hai, ऐसे नहीं चल रहे हैं, मुंह नीचे करके नहीं चल रहे हैं। नो, लुक अप इनटू द आईज, आपका फेस ऊपर हो, नॉट टू मच, अदरवाइज यू गोना लुक वेरी स्नूटी एंड स्नोबिश गाइस। सो यू डोंट वांट टू लुक लाइक दैट टू द अदर पर्सन, यू आर नॉट स्लाउचिंग, यू नो। सो या दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द थिंग आई फील लाइक एक पर्सनैलिटी में बहुत बहुत इंपॉर्टेंस देती है, जैसे कि इसमें आपके सारे फीचर्स बहुत वर्क करते हैं, आपके हैंड्स, हाउ यू यूजिंग योर हैंड्स, योर आईज, वे यू लुकिंग व्हेन यू टॉकिंग। ये नहीं है कि आप किसी से बात कर रहे हैं लेकिन इस इंसान से बात करें पर देख इस तरफ रहे, सो इट लुक्स यू आर वेरी डिसइंटरेस्टेड। सो जिससे आप बात करें आप उसकी तरफ देखें, आप सलीके से बैठे, यू नो, इफ यू आर वेयरिंग शॉर्ट्स और स्कर्ट्स, बेसिकली ड्रेसेस और शॉर्ट्स, ये नहीं आप, you know, you're opening your legs wide apart and sitting. No, close them or put a pillow or a cushion on them or put your legs on the side. There's so many things come in that. उसके लिए बहुत सारी वीडियो हैं गाइज यूट्यूब पे कि बेसिक मैनर्स क्या हैं बैठने के, उठने के, चाहे वो गर्ल्स हैं या बॉयज हैं या कोई भी है,
ये नहीं होते कि बैठने के तरीके सिर्फ लड़कियों के लिए होते हैं, नहीं गाइस, आप किसी भी तरह बैठिए, आपका चॉइस है, बट एज अ पर्सनालिटी वाइज आप कहीं जा रहे हैं ऑफिस में, यू वेयरिंग शॉर्ट स्कर्ट, यू नो, एंड यू कैन क्रॉस योर लेग्स ऑन द साइड, एंड देयर सो मेनी बेसिक थिंग्स, यू नो, लुकिंग इनटू समवन आईज एंड यू नो सिटिंग अपराइट स्ट्रेट. ये तो नहीं आप किसी मीटिंग के लिए जा रहे हैं, आप ऐसे बैठे हैं, इट डजंट लुक नाइस. छोटी छोटी चीजें होती हैं, बट इट एक्चुअली कम्स इनटू द पर्सनालिटी अ लॉट. सो लास्ट बट नॉट द लीस्ट इज योर फेस अपीयरेंस. सो बेसिकली हमारे पास कॉन्फिडेंस भी है, हमारे पास बोलने का सलीका भी है, हमारे पास कपड़े भी अच्छे, सब है हमारे पास, बट वी आर ग्रम्पी. वी आर वॉकिंग इन टू अ रूम वेरी अपसेट, फ्राउनिंग, एंग्री. हम किसी का गुस्सा किस पे, डजंट वर्क लाइक दैट. ऑलवेज मेक श्योर आप हमेशा खुश हो, हंस रहे हो, हंस नहीं रहे हो तो एटलीस्ट अ स्माइल हो आपके फेस पे, यू नो, बिकॉज जो आपके सामने इंसान आना है वो आपकी स्माइल देख के ज्यादा खुश हो जाएगा अगर वो भी अपसेट है. सो दैट मेक्स अ ह्यूज डिफरेंस. ऑलवेज स्माइली फेस हो. हर वक्त तो कोई नहीं स्माइल कर सकता, बट लाइक यू नो व्हेन यू आर मीटिंग समवन न्यू और आप किसी से बात कर रहे हैं, या इफ यू आर लुकिंग अराउंड योर पीपल, जस्ट गिव इट अ स्माइल. इट मेक्स अ ह्यूज डिफरेंस गाइज, आई पर्सनली फील लाइक, एंड दैट पर्सन विल स्माइल बैक एट यू 110%. आई फील लाइक मेरे साथ तो होता है, वेरी रेयर होगा जो बहुत गुस्सा होगा घर पे लड़के आया होगा, बट ऑलवेज कीप अ वेरी नाइस एंड स्वीट स्माइल ऑन योर फेस बिकॉज दैट्स ऑल्सो अ वेरी वेरी गुड एंड अ पॉजिटिव थिंग आई फील लाइक. और ये आपकी पर्सनैलिटी को ऐसे ही ब्राइटन अप करता है. इट ब्राइटन अप योर डे, योर फेस, योर मूड, पीपल अराउंड यू. इट वर्क वंडर्स. सो या एक्चुअली मैं ये वीडियो यही एंड करती हूँ गाइज. ये थे मेरे टॉप 5 पर्सनैलिटी ट्रेट्स जो मुझे लगता है हर किसी को अपनाने चाहिए या होने चाहिए. यू कैन मेक वंडर्स विद दिस यू नो 5 ट्रेट्स. सो या दैट वाज ऑल अबाउट इट एंड आई होप यू गाइज इंजॉयड इट और ये आपके लिए कुछ थोड़ी सी बहुत यूजफुल हो गाइज. सो इफ यू लाइक माई वीडियोज देन प्लीज डोंट फर्गेट टू सब्सक्राइब, शेयर एंड हिट द बेल आइकन सो दैट यू कैन गेट नोटिफाइड फॉर माई ऑल अपकमिंग वीडियोज. थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड आई विल सी यू इन माई नेक्स्ट वीडियो गाइज. बाय.